हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे चैनल सूरज ट्रिपल सी तैयारी में। दोस्तों, आज की वीडियो में मैंने रेलवे से संबंधित जो नई भर्तियों का ऐलान हुआ है सन 2019 आज ही यानी फरवरी मंथ में 23 फरवरी सन 2019 की खबर है। मैं आप सभी लोगों को 100% करेक्ट न्यूज़ देना चाहता हूँ, लेटेस्ट अपडेट देना चाहता हूँ, वो देते भी आए हैं। यदि अभी तक मेरे चैनल पर आप नए हैं देन सब्सक्राइब माय चैनल एंड शेयर टू योर फ्रेंड्स, और मेरी जानकारी अच्छी लगे तो अपने दोस्तों में भी शेयर कीजिए। दोस्तों, आज के इस वीडियो में रेलवे में 1.25 लाख नई भर्तियों का ऐलान हुआ, जिसके बारे में हम आप सभी से डिस्कस करेंगे विथ प्रूफ। दोस्तों, आज की दैनिक जागरण पेपर में यहाँ पर 23 फरवरी 2019 खबर है। यहाँ पर आपको दिखाया गया है रेलवे में 1.25 लाख पदों पर नई भर्तियों का ऐलान। रेलवे में 1.25 लाख पदों पर नई भर्तियों का ऐलान। इसमें बताया गया 1.5 लाख पदों पर भर्ती की प्रक्रिया संपन्न होते ही रेलवे ने 1.25 लाख यानी जो ग्रुप डी और इसके अलावा एलपी जो ढेर सारी वैकेंसी निकली थी, उसके बाद अब 1.25 लाख से ज़्यादा और पदों पर भर्तियां का ऐलान कर दिया गया है। चुनाव से पहले शुरू हो रहे इस महासेवायोजन अभियान के लिए शनिवार 23 फरवरी को विज्ञापन निकाला जाएगा। यानी आज शाम तक नया विज्ञापन प्रकाशित हो जाएगा। कितनी वैकेंसीज़ हैं, किस पोस्ट के लिए हैं, आज ही जानकारी हो जाएगी। शुरुआती तौर पर 30,000 रिक्तियाँ भरी जाएंगी। तो शुरुआत में 30,000 वैकेंसीज पे एग्ज़ाम होगा, सिलेक्शन होगा। इसके पहले चरण में लोकप्रिय श्रेणी के गैर तकनीकी यानी कि नॉन टेक्निकल से संबंधित वैकेंसी निकलेगी। इस पर वैकेंसीज भरी जाएंगी। फिर इसके बाद जूनियर क्लर्क का, कम टाइपिस्ट का, अकाउंट क्लर्क का, गुड्स गार्ड का, सीनियर कॉमर्स। यहाँ पे ढेर सारे आप सभी लोग देख पा रहे हैं, टाइपिस्ट की भी हैं, क्लर्क कम टाइपिस्ट, जूनियर अकाउंट असिस्टेंट, यहाँ पे आप सभी लोग देख पा रहे होंगे। इन पदों पर भर्ती के इच्छुक अभ्यर्थी को इसी 28 फरवरी को ऑनलाइन आवेदन भरना होगा। यानी 28 फरवरी से आवेदन रेलवे में शुरू हो जाएगा। दूसरे चरण में स्टेनोग्राफर। फिर दूसरे चरण में क्या होगा, स्टेनोग्राफर जो लोग तैयारी कर रहे हैं या नहीं कर रहे, स्टेनोग्राफर की वैकेंसी ढेर सारी निकल रही हैं, तो तैयारी शुरू कर दे स्टेनोग्राफर की भी, शॉर्ट हैंड जिसमें सीखना होता है। इसके साथ चीफ असिस्टेंट, जूनियर ट्रांसलेटर, हिंदी जैसे मंत्रालयों तथा पृथक श्रेणी के कर्मचारियों की भर्ती होगी। इसके लिए अभ्यर्थियों को आगामी 8 मार्च को ऑनलाइन पंजीकरण करने के लिए कहा जा सकता है। इन पदों के अलावा रेल मंत्रालय लेवल 1, जिसमें पहले ग्रुप डी बोला जाता था, उसे अब लेवल 1 बोला जाता है, 1 लाख और व्यक्तियों को भरने का अभियान छोड़ेगा। यानी पहले 30,000 की भर्ती होगी, फिर इसके बाद और वैकेंसी निकलेगी कम से कम 1.5 लाख के ऊपर। मैं आशा करता हूँ ये न्यूज़ आप सभी लोगों को बेहद ही इंपॉर्टेंट लगी होगी, करेक्ट लगी होगी। यदि मेरी न्यूज़ करेक्ट लगी हो देन सब्सक्राइब माय चैनल एंड शेयर टू योर फ्रेंड्स। पहले दौर में 28 फरवरी और 8 मार्च को 30,000 गैर तकनीकी पदों के पंजीयन होगा। 1 लाख तकनीकी यानी टेक्निकल नॉलेज वालों के लिए भी वैकेंसी निकलेंगी, जिनका आवेदन 12 मार्च से शुरू हो जाएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ और इंपॉर्टेंट न्यूज़ के साथ। थैंक यू टू ऑल।